اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا ہم سب کا ہمیشہ حامی ناصر. ٹوڈے از دی لیکچر 3 وچ آئی ایم گوئنگ ٹو پرسو. بیفور پروسیڈنگ فارورڈ فار دی لیکچر، ایز پر مائی ہیبٹ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈیلیور اے گڈ میسج ٹو آل ہو آل دس لسن دس ریکارڈنگ. دی میسج از کہ سیلف گرومنگ جو ہے وہ قبر کی دیواروں تک رہتی ہے، اور سیلف گرومنگ میں سب سے اچھی چیزیں وہ یہ ہوتی ہیں کہ ہمارا ہر آنے والا دن جو ہے ہیومینٹی، کمیونٹی، کنٹری اور ہماری جو پیارے لوگ ہیں، ہماری اچھے لوگ ہیں، جو ہماری لونگ ونس ہیں، ان کے لیے اچھا ہو. سو فرام مائی سائڈ از گوز دی میسج آف گڈنیس اینڈ پازیٹیو تھاٹ. گڈنیس از لائک اے چین ریئیکشن. آپ اچھائی کریں گے، پھر اگلا اگلے سے اچھائی کرے گا، پھر اگلے سے اچھائی کرے گا، اینڈ ان شاء اللہ لائک اے کلاک وائز وینچر، جیسے کلاک ہوتی ہے کلاک وائز روٹیشن کی طرح، گڈنیس ون ڈے ول ٹرن بیک ٹو یو. سو آئی وانٹ، آئی ریکویسٹ یو، آئی ڈرج یو کائنڈلی، آپ ہیومینٹی کے لیے کمفرٹس کریٹ کریں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو کرنا شروع کر دیں، ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ سے بڑی چیزیں بھی کرا لیں گے. اللہ کے نبی کی حدیث شریف ہے، اس کا مفہوم ہے آپ میں سب سے اچھا وہ ہے جس کا اخلاق اچھا ہے. لیٹس بی بینیفیشل ٹو ہیومینٹی. فری آف کاسٹ ہم لوگوں کو موٹیویٹ کریں، فری آف کاسٹ لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کریں، اور جن کے پاس جو چیز نہیں ہے ان کو دینا شروع کر دیں. اگر کسی کے پاس علم کی کمی ہے اس کو علم دیں، کسی کے پاس گائیڈنس کی کمی ہے اس کو گائیڈنس دے دیں، کسی کو دو بول میٹھے چاہیے تو اس کو دو میٹھے بول سے اس کو تسلی اور تشکیل کریں. اینڈ وی اسٹارٹ ان آر اون آربٹ، اور انشاءاللہ ہماری نیت کے لحاظ سے اللہ تعالی ہماری آربٹ کے لحاظ سے ہمیں نوازیں گے. تو ود دس آئی پروسیڈ ٹو مائی لیکچر، دیٹ از لیکچر 3، پروڈکٹیوٹی اینڈ کوالٹی مینجمنٹ. دس از تھرڈ لیکچر ان دی سیریز. فرسٹلی آئی ول جسٹ ریپیٹ دی سمری آف لاسٹ لیکچر. لاسٹ ٹائم وی جسٹ اسٹڈی دی رول آف پروڈکٹیوٹی. دی رول آف پروڈکٹیوٹی ان انکریزنگ نیشنل ویلفیئر پہ ہم نے بات کی تھی کہ پروڈکٹیوٹی کا جب رول انکریز ہوتا ہے تو نیشنل چکر میں جابس کریشن ہوتی ہیں، نیشنل اکانومی بہتر ہوتی ہے، اور ہر ان ایوری سفیئر آف لائف پیپل انجوائے گڈ، چاہے میڈ بی پروفیشنل کمیونٹی ہو، مے بی کسی پرٹیکولر ایریا کی پروڈکٹیوٹی ہو، مے بی ہیومن پروڈکٹیوٹی ہو، مے بی کمیونٹی پروڈکٹیوٹی ہو، مے بی فائنانشیل پروڈکٹیوٹی ہو، دس آل پیز یو بیٹر. دین دی مین سورس آف اکنامک گروتھ ہے پروڈکٹیوٹی. اکنامک گروتھ جس میں نمبر ون آتی ہے اکنامک پروڈکٹیوٹی ہے، کیونکہ اسی کے بیسس پہ قوموں کی فیوچر اور قوموں کے فیوچرز اور ان کے لانگ ٹرم جو پروجیکٹس ہیں، میگا پروجیکٹس وغیرہ ڈیسائڈ ہوتے ہیں. پروڈکٹیوٹی کنسیپٹ پہ بات ہوئی تھی. That says, accomplish more with the same amount of resources are achieving higher output in terms of volume and quantity for the same input. یہ productivity کا concept تھا کہ سیم volume of input کے ساتھ آپ higher volume اور quantity چیزوں کی achieve کرتے ہیں، and you start improving in a better way، اور بہتر طریقے سے آپ چلنا شروع ہو جاتے ہیں. Misconception about productivity پہ بھی ہم نے بات کی تھی. اس میں آ گیا تھا پروڈکٹیوٹی از ناٹ لیبر ایفیشنسی، پروڈکٹیو از سم تھنگ ڈفرینٹ، لیبر ایفیشنسی اور چیز ہے، اس پہ تفصیل بات ہوئی تھی. پھر ہوا تھا اٹ از پاسبل ٹو جج پرفارمنس سمپلی بائی آؤٹ پٹ، کہ پرفارمنس آپ سمپلی آؤٹ پٹ کے لحاظ سے بھی جج کر سکتے ہیں. پھر ہماری بات ہوئی تھی کنفیوژن بٹوین پروڈکٹیوٹی اینڈ پروفیٹیبلٹی. ہاں، پروفیٹیبلٹی اور پروڈکٹیوٹی پہ بھی کلیئرٹی تھوڑی آئی تھی کہ پروڈکٹیوٹی از اوور آل انہانسمنٹ آف دی ایکسچیکر ایز اے آرگنائزیشن، ایز اے کمیونٹی، ایز اے سسٹم، ایز اے نیشن، ایز اے ہول. پروفیٹیبلٹی رینڈرز ٹو دی سم انڈیویجل بیسڈ پروجیکٹس. اینڈ پھر امپورٹینس آف پروڈکٹیوٹی پہ ہم نے بات کی، اور اینڈ پہ ہم نے ایک اور بات کی کہ اگر لو پروڈکٹیوٹی ٹریپ ماڈل کیا ہوتا ہے، کہ آپ کس طرح اگر لو پروڈکٹیوٹی کے ٹریپ میں آ جاتے ہیں اور آپ اچیو نہیں کرتے اور آپ اس میں پھنس جاتے ہیں لو پروڈکٹیوٹی کے سرکل میں، اس کے کاؤنٹر کلاک وائز میں، اینڈ دین دی الٹیمیٹلی انٹائر نیشن اینڈ جی نیشن سفرز ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے. اس لیکچر میں ہم کرنٹ لیکچر میں ہم کیا پڑھیں گے، ہسٹری اینڈ بیک گراؤنڈ آف پروڈکٹیوٹی، ڈفرینٹ پروڈکٹیوٹی ماڈلس کو اسٹڈی کریں گے، پروڈکٹیوٹی میئرمنٹ ماڈلس دیکھیں گے، اور پروڈکٹیوٹی امپروومنٹ پہ ہم اسٹریٹ وے بات کریں گے، ہاؤ دی پروڈکٹیوٹی کین بی امپرووڈ فار دی لانگ رن. ہسٹری اینڈ بیک گراؤنڈ آف پروڈکٹیوٹی مینجمنٹ، کہ پروڈکٹیوٹی مینجمنٹ کب شروع ہوئی، کیسے، اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھی، اس میں خاص چیزیں کیا تھیں، اس میں کی پوائنٹس کیا آئے، اہم یو ٹرنس کیا آئے، اور اہم ٹیک آف پوائنٹس کیا آئے جن کے بیسس پہ پروڈکٹیوٹی ہے جو ہے وہ اٹ کین بی انہانسڈ انڈر آل سرکمسٹانسز. لرننگ آبجیکٹیو ہمارے ہیں،
हम प्रोडक्टिविटी की जब बात करते हैं तो हमारे जो फिगर्स हैं, हमारी जो डेटा है, इट शुड सपोर्ट अस कि प्रोडक्टिविटी फॉर द लॉन्ग रन किस तरह चली और इसको किस तरफ जाना था और आगे इसने इसके क्या बेनिफिट्स हुए, क्या फ्रूट्स लिए डिफरेंट नेशंस ने, कंट्रीज ने, और किस तरह वो एन टास्क की तरफ बढ़े। प्रोडक्टिविटी एक्सप्लेन की जाएगी, फिर डिफाइन ऑपरेशंस मैनेजमेंट पे बात होगी, फिर आइडेंटिफाई ऑपरेशन मैनेजमेंट डिसीजंस पे बात होगी, फिर सम व्हाट विल डिस्टिंग्विश बिटवीन द गुड्स एंड सर्विसेज पे बात करेंगे और ऑर्गेनाइजेशन फंक्शन पे भी बात करेंगे। राइट, टेलर बॉर्न इन 1856 नोन एज द फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट, इन 1881 एज चीफ इंजीनियर फॉर द मेटल स्टील स्टडीड हाउ वर्क्स वर डन, बिगेन फर्स्ट टाइम मोशन स्टडीज। इन्होंने 1915 में ये इनकी डेथ हुई थी, तो इन्होंने मोशन स्टडी पे काम किया और एफिशिएंसी प्रिंसिपल इन्होंने क्रिएट किए कि एफिशिएंसी प्रिंसिपल क्या हैं जिनको हम फॉलो करते हुए एफिशिएंसी को इन्हांस कर सकते हैं। फिर उनके बाद फ्रैंक एंड लिलियन जिब्लर था आगे, इन्होंने अप्लाइड एफिशिएंसी मेथड टू देयर होम एंड 12 चिल्ड्रन, इन लोगों ने यह किया, इट वॉज अ गुड कपल। और दूसरा इन्होंने मेजरमेंट मेथड्स पे भी काम किया इस कपल ने, और दोनों इंजीनियर टीम थी हस्बैंड एंड वाइफ की। पहले इन्होंने डेवलपमेंट काम किया, वेरी इंटरेस्टिंग, फिर इन्होंने सारी की सारी टेक्निक्स रीट्राई की अपने 12 बच्चों, आई थिंक दैट्स अ गुड मोटिवेशन। और इन दोनों ने मिलके 1868 से एक की 1924 को डेथ हुई और दूसरे की 1972 को डेथ हुई जो वाइफ थी, तो इन दोनों ने मिलके प्रोडक्टिविटी के कंसेप्ट स्टडी किए और उसके बाद उन कंसेप्ट को डेवेलप किया, उसके वर्क मॉडल्स बनाए और उन वर्क मॉडल के बेस को उन्होंने इम्प्लीमेंट किया अपनी 12 चिल्ड्रन पे, अपने घर पे अप्लाई किया और 12 डिफरेंट बच्चों पे भी अप्लाई किया। और हेनरी फोर्ड, ही बॉर्न इन 1863 एंड डाइड इन 1947, इन 1903 क्रिएटेड फोर्ड मोटर कंपनी, ये फोर्ड मोटर के पायनियर्स में थे, फाउंडर हैं। इन 1911 फर्स्ट यूज्ड मूविंग असेंबली लाइन टू मेक मॉडल, इन्होंने मूविंग असेंबली लाइन का कंसेप्ट फॉर द फर्स्ट टाइम फोर्ड्स में दिया था, फोर्ड मोटर्स में। अनफिनिश्ड प्रोडक्ट मूव्ड बाय कन्वेयर पास्ट वर्क स्टेशन एंड पेड वर्क्स वेरी वेल, इन्होंने वर्कर्स को बहुत पे किया कन्वेयर मोटर कंसेप्ट के बाद और वर्कर्स की वेल बीइंग के बहुत ज्यादा ये तो जो देते थे, एंड ही जस्ट रेज द लेवल ऑफ द कंसेप्ट ऑफ द फोर्ड कि कहां से कहां लेके उसको पहुंच गए। फोर्ड ट्रैक्टर भी आपने देखा होगा पाकिस्तान में, वो मिलता है, बन भी रहा है। एडवर्ड डेमिंग, हाँ डेमिंग जो हैं ये मैनेजमेंट के गुरु हैं, डेमिंग के फेमस 14 पॉइंट्स भी आपने पढ़े होंगे किसी कोर्स में। 1900 में ये पैदा हुए थे और एंड ही डाइड इन 1993 एट द एज ऑफ 93, और ये इंजीनियर भी थे और फिजिस्ट भी थे। क्रेडिटेड पे टीचिंग जापान क्वालिटी कंट्रोल मैथड इन पोस्ट वर्ल्ड वार टू के बाद अगर क्वालिटी का स्लोगन दिया उन्होंने जैपनीज को, दैट वॉज डेमिंग। यूज स्टैट एनालिसिस इन्होंने यूज किए टू एनालाइज डिफरेंट प्रोसेसेस। हिज मेथड इन्वॉल्व्स वर्कर्स इन डिसीजंस, बेसिकली ये डिसीजन मेकिंग में, किसी भी डिसीजन मेकिंग में ही वॉज ए स्ट्रॉन्ग कंटेस्टर फॉर दिस थिंग, वर्कर्स को दे शुड बी इन्वॉल्व इन ऑल टाइप ऑफ डिसीजन मेकिंग। इकोनॉमिक सिस्टम एक नया चला जिसका कंसेप्ट डेमिंग से भी आया, उसमें इकोनॉमिक सिस्टम में पहले आप देखें अगर इनपुट होता है, इनपुट में लैंड लेबर कैपिटल मैनेजमेंट वगैरह आ जाती है, फिर इट गोज थ्रू प्रोसेसेस और आउटपुट में गुड्स और सर्विसेज आ जाती हैं, हमने ये पिछली लेक्चर में भी कवर किया था, और फिर ऑब्वियसली फीडबैक के थ्रू यू इम्प्रूव दी प्रोसेसेस। प्रोडक्टिविटी बेसिकली इट इज दी मेजर ऑफ प्रोसेस इंप्रूवमेंट, जहां हम इसको आउटपुट टू इनपुट रेशियो भी लेते हैं, ये प्रोसेस की इंप्रूवमेंट की भी मेजर होती है, उसका भी एक मेजर इंडिकेटर है, और इट रिप्रेजेंट्स आउटपुट रिलेटिव टू इनपुट। फॉर एग्जाम्पल प्रोडक्टिविटी को हम मैथमेटिकली अगर लिखना चाहें तो हम इस तरह लिख सकते हैं, यूनिट्स पर प्रोड्यूस्ड और इनपुट यूनिट्स यूज्ड, ये एक मैथमेटिकली आ जाएगा। प्रोडक्टिविटी इंक्रीजेस इंप्रूव स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, जब प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी तो जैसे हमने लास्ट टाइम भी शेयर किया था इन डिटेल, तो ओवरऑल स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी इंप्रूव होता है। सिंस 1889 यूएस प्रोडक्टिविटी हैज इंक्रीज एट द रेट ऑफ 2.5% एनुअल। 1889 से यूएस वालों ने अपना बेंच मार्क किया, उन्होंने अपना डिसीजन लिया, स्ट्रेटेजिक डिसीजन कि हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़नी चाहिए, तो इट इज इनहांसिंग एट द रेट ऑफ 2.5% पर एनुअल। राइट, प्रोडक्टिविटी वेरिएबल्स पे अगर आप गौर करें,
तो पहला वेरिएबल इसका लेबर है। वेरिएबल की जब हम बात करते हैं तो दीज आर दी मेजर थिंग्स, मेजर कंट्रीब्यूटर्स हु कुड अफेक्ट दी प्रोडक्टिविटी एज ए होल इन टोटेलिटी। तो पहली बात जो लेबर की अगर हम कर रहे हैं तो लेबर आर दी ह्यूमन बींग्स, तो उसमें उनकी एजुकेशन आ जाएगी, उनकी डाइट आ जाएगी, उनकी सैनिटेशन आ जाएगी कि उनकी सैनिटेशन या हाइजीन कंडीशन क्या है, वर्क एनवायरनमेंट क्या है, फ्लोइंग आउट गोइंग एनवायरनमेंट क्या है, डिसीजन मेकिंग एनवायरनमेंट क्या है, एम्प्लॉय साइकोलॉजिकल प्रोफाइल क्या है, हाउ डज ही फील्स द फैक्टर ऑफ लॉयलिटी विद हिज ऑर्गेनाइजेशन, इज ही इज कंफर्टेबल, इज ही इज बीइंग लुक्ड आफ्टर प्रॉपरली, इज ही इज हैविंग फुल लॉयलिटी बॉन्डेज विद द ऑर्गेनाइजेशन। अगली इनकी कैपिटल आ जाती है। कैपिटल में इट बिकम्स दी थिंग्स विच आर परचेज विद दी मनी आर करेंसी, दे इंक्लूड इक्विपमेंट, इट्स अ ह्यूज एक्सपेंडिचर वेन एवर यू रेज इंफ्रास्ट्रक्चर, देन इट इज दी बिल्डिंग, बिल्डिंग ऑल्सो इज रिक्वायर्ड थिंग फॉर दी वर्कर्स टू परफॉर्म देयर जॉब। फिर उसके बाद तीसरा वेरिएबल आ जाता है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट में जो है ओवरऑल मैनेजमेंट आ जाती है पूरी उस ऑर्गेनाइजेशन की टू मूव फॉरवर्ड इन अ वाइब्रेंट वे। उसमें एक चीज तो उनकी टेक्नोलॉजी आ जाती है कि उनकी टेक्नोलॉजी कैसी थी, क्या था, वो क्या यूज कर रहे हैं, हाउ दे आर मेकिंग यूज ऑफ इट, हाउ दे आर परफॉर्मिंग एंड हाउ दे वांट टू परफॉर्म। फिर साथ उनको नॉलेज बेस भी आ जाता है कि नॉलेज में क्या स्किल्स हैं, क्या उनकी ऑन जॉब ट्रेनिंग्स हैं एंड व्हाट डू दे फोरसी इन फ्यूचर। अगर आप ये ग्राफ देखें तो इन केस ऑफ अमेरिकन सिस्टम इन्होंने थोड़ा रिप्रेजेंट किया हुआ है कि जो लेबर प्रोडक्टिविटी है उसको उन्होंने 0.5% तक रखा है, उसकी वेटेज दी है, कैपिटल 0.4 उसमें रखा हुआ है और 1.6% ऑफ 2.5% इन्होंने जोर दिया है मैनेजमेंट में, विच इंक्लूड्स नॉलेज एंड टेक्नोलॉजी। अभी थिंकिंग चैलेंज पे अगर हम बात करें कि इसका चैलेंज क्या है, वो है एम्प्लॉयमेंट इन सर्विसेज इज ग्रेटर देन मैन्युफैक्चरिंग, येट द कंट्रीब्यूशन ऑफ सर्विसेज टू ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट GDP इज प्रोपोर्शनली लेस, Why is service productivity low? Right, it's a very big question mark. आप नोट करें कि अब सर्विस सेक्टर जितना है मैन्युफैक्चरिंग की निस्बत, प्रोडक्शन की निस्बत, उसके दूसरी इंफ्रास्ट्रक्चर की निस्बत, सर्विस सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट जो है वो ज्यादा है, उनका काम भी ज्यादा है, लेकिन ओवरऑल जो जब GDP की बात आती है कि GDP में सर्विस की जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो हमेशा लेस होती है। अगर आप गौर करें, अगर आप इस स्लाइड पे तो जो की दी हुई है, ब्लू कलर शोज दी सर्विस सेक्टर दैट इज 76.4% एंड अगर इसका 20.0 पे लिया जाए और 64.1 है, फिर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इज रेड एंड अदर इज ब्राउन और एग्रीकल्चर इज दी ब्लैक वन। तो इस स्लाइड से ये शो करने की कोशिश की कि जा रही है कि मेजर कंट्रीब्यूशन अंडर ऑल सर्कमस्टांसेस has been with the service sector, but the as compared to their GDP contribution that is something less. For example, manufacturing ki contribution jo uski main hai employment wo hai 16.2%, whereas ki unki GDP hai wo 25% pe hai, services ki jo employment hai wo 76.4% hai around 77%, to inki GDP jo contribution hai that is 64%. To isliye wahi baat ko ye straight away उसको एक्रीडेट कर रही है, उसको कंफर्म कर रही है जो बात में शेयर कर रहा था आपसे। ऑर्गेनाइजेशन फंक्शंस, ऑर्गेनाइजेशन के क्या क्या फंक्शन हैं? नंबर वन इज मार्केटिंग। मार्केटिंग में क्या है कि यू गेट अप्रोप्रिएट कस्टमर्स फॉर योर प्रोडक्ट एंड ऑब्वियसली you don't market do things go for marketing in a harsh posh way, you go for a planned venture and it's a full fledged action plan hota hai jo kiya jata hai ensure aur sath sath usko implement kiya jata hai us action plan ke तहत ki how to introduce your product in line with the customer requirement aur uska phased program banaya jata hai baqaida uske benchmark rakhe jate hain goal board decide hoti hain uske डिफरेंट रिव्यूज़ की होते हैं और फिर उस रिव्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से एक डिफरेंट डिपार्टमेंट होता है जो अपना इनपुट दे के इस पर लगा होता है। सेकंड इज प्रोडक्शन और द ऑपरेशन। प्रोडक्शन एक मेजर डिपार्टमेंट होता है ऑर्गेनाइजेशन का, ये प्रोडक्ट को बनाता है कि हाउ टू क्रिएट दैट प्रोडक्ट इन लाइन विद दी कस्टमर सेटिस्फेक्शन या मार्केट से जो फीडबैक आपको आई है, जो कि क्वालिटी वाइज भी कम्पिटेटिव हो, फिनेंशियली भी कम्पिटेटिव हो और टाइम वाइज भी ज़्यादा आपकी ओवरहेड चार्जेस ना आए। थर्ड इज दी फिनांस आर दी अकाउंटिंग डिपार्टमेंट।
फिनांस या अकाउंटिंग डिपार्टमेंट जो है इट ऑब्टेन्स फंड्स, पहली इनका टास्क है कि ये इस अपने पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए फंड्स वगैरह अरेंज करते हैं, उसको उसकी प्रॉपर प्लानिंग करते हैं, फिनेंशियल फिजिबिलिटीज देखते हैं, फिनेंशियल प्लानिंग करते हैं, फिर देन दे कैरी ओ दे आल्सो ट्रैक द मनी कि जी जो मनी की बात हुई है, अमाउंट की बात हुई है, हाउ टू एक्सपेंड द मनी, उसका भी पूरा ट्रैक प्रोसीजर्स ये फॉर्मुलेट करते हैं। नाउ वी कम ओवर टू द प्रोडक्टिविटी मॉडल्स। प्रोडक्टिविटी मॉडल कौन कौन से हैं और किस तरह उनको हम लेके चलेंगे और हाउ दे कैन बी यूजफुल टू आवर एनवायरमेंट। प्रोडक्टिविटी है क्या, मैं दोबारा इसको रीशोर आपको बार बार इसलिए कराता हूं ताकि कंसेप्चुअली प्रोडक्टिविटी और क्वालिटी की आप लाइन पे रहें। प्रोडक्टिविटी इज अ मेजर ऑफ द एफिशिएंसी ऑफ द प्रोडक्शन, कि प्रोडक्शन की क्या एफिशिएंसी है। प्रोडक्टिविटी इज अ रेशो ऑफ व्हाट इज प्रोड्यूस्ड टू व्हाट इज रिक्वायर्ड टू बी प्रोड्यूस्ड, इनपुट रेशो आउटपुट। देन प्रोडक्टिविटी इज द डिटरमिनेंट ऑफ द एफिशिएंसी, ये एक एफिशिएंसी का भी डिटरमिनेंट है ऑफ एन एंटरप्राइज टू कन्वर्ट इट्स वेरिएबल रिसोर्सेज इनटू यूजफुल फिनिश्ड गुड्स एंड सर्विसेज, जो इसके रिसोर्सेज हैं उनको फिनिश्ड गुड्स और सर्विसेज में ये चेंज करता है। प्रोडक्टिविटी जो है इट इज द रेशियो ऑफ आउटपुट डिवाइडेड बाई इनपुट, कि आउटपुट को जब इनपुट पर डिवाइड करते हैं तो प्रोडक्टिविटी निकल आती है। पार्शियल प्रोडक्टिविटी ईजीएस्ट टू मेजर, जो पार्शल जैसे हमने बात की थी ना, सेगमेंटेड प्रोडक्टिविटी या एक एक जैसे लेबर प्रोडक्टिविटी की बात की हमने, फिनेंशियल प्रोडक्टिविटी की बात की, आइटम प्रोडक्टिविटी की बात की थी पिछले लेक्चर में, तो उसी चीज को हम पार्शल प्रोडक्टिविटी भी कहते हैं। इट इज ईजीएस्ट टू मेजर, देयर कैन बी मोर देन वन इनपुट फैक्टर बट द आउटपुट इज वन फैक्टर। इनपुट जो है लेबर भी हो सकती है आपकी, फिनांस भी हो सकती है, टाइम भी हो सकती है, तो वो लेकिन आउटपुट एक ही है कि प्रोडक्ट आपकी एक है। इट यूजेस अ सिंगल मेजर इनपुट विच प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल टू डिटरमिन द प्रोडक्टिविटी रेशियो, किसी एक सिंगल मेजर चीज को जैसे लेबर प्रोडक्टिविटी देखनी हो तो टोटल प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय द लेबर इटसेल्फ, लेबर का जो सेगमेंट है तो लेबर प्रोडक्टिविटी आ जाए। टोटल प्रोडक्टिविटी इट इज अ सिस्टमैटिक एंड क्वांटिटेटिव अप्रोच। टोटल प्रोडक्टिविटी जब किसी सिस्टम की किसी की बातचीत हम करें, कंसेप्चुअली हम उसको एड्रेस करना चाहें, तो वो इट इज अ सिस्टमैटिक एंड क्वांटिटेटिव अप्रोच, ये एक सिस्टमैटिक है और क्वांटिटेटिव अप्रोच है। इट वाज डेवलप्ड बाय डेविड स्मिथ। इट इज कस्टमर ओरिएंटेड वन इंटीग्रेटिंग टेक्निकल एंड ह्यूमन रिसोर्स सिचुएशंस ड्यूरिंग द कन्वर्जन प्रोसेस। ये थोड़ी सी समवट कस्टमर ओरिएंटेड अप्रोच है टोटल प्रोडक्टिविटी, और ये इंटीग्रेट करती है टेक्निकल और ह्यूमन रिसोर्स दोनों को, यानी ये इंफ्रास्ट्रक्चर को भी इन्व्यू करेगी, आपके ह्यूमन कैपिटल को भी लेगी, फाइनेंस को भी लेगी, लेबर को भी लेगी, तो सारे ड्यूरिंग दी कन्वर्जन प्रोसेस, उस प्रोसेस के दौरान ये सबको एड्रेस करती है। हम जो बात अभी शेयर कर रहे थे कि टोटल प्रोडक्टिविटी क्या है, इट इज कस्टमर ओरिएंटेड वन इंटीग्रेटिंग टेक्निकल एंड ह्यूमन रिसोर्स सिचुएशन। टेक्निकल और ह्यूमन रिसोर्स सिचुएशन को ये एड्रेस करती है एज ए होल, कि उसका क्या इम्पैक्ट हुआ ड्यूरिंग द कन्वर्जन प्रोसेस, उस कन्वर्जन प्रोसेस के साथ। रीजंस टू इम्प्रूव प्रोडक्टिविटी, हम प्रोडक्टिविटी क्यों इम्प्रूव करते हैं, उसकी क्या रीजंस हैं, उसकी क्या वजूहत हैं। नंबर वन जो कि फोरमोस्ट ऑब्वियस रीजन है, दैट इज इंक्रीज इन इनकम एंड प्रॉफिटेबिलिटी। प्रॉफिटेबिलिटी में हम इंक्रीज चाहते हैं, हम ओवरऑल इनकम में इंक्रीज चाहते हैं। वी वॉन्ट कि हमारे पास जो प्रॉफिट रेशियो है, इकोनॉमी स्टेबलाइज्ड हो, इकोनॉमिक बेनिफिट्स आए, फाइनेंशियल फ्रूट्स आए। सेकंडली लोअरिंग रनिंग कास्ट एंड ऑपरेशन कास्ट, जो आपकी रनिंग कास्ट आ रही है इक्विपमेंट पे, उस प्रोडक्ट पे, रनिंग कास्ट जो रूटीन की कास्ट है, जो कंपल्सरी कास्ट है, कि उसकी उसको आप लो करें, और ऑपरेशन कास्ट के वो कास्ट जो इक्विपमेंट उस प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने पर कास्ट आ रही है उसको भी लोअर करें। It is important to improve productivity at all levels by an organization to be more competitive. यानी ये बड़ा जरूरी पॉइंट है कि एक ऑर्गेनाइजेशन को हर लेवल पे इम्प्रूव करना पड़ेगा टू बी मोर कम्पिटेटिव। हर जगह उसकी प्रोडक्टिविटी होनी चाहिए, लाइन लॉसेस रिड्यूस करने पड़ेंगे, ह्यूमन आवर्स को एफिशिएंट बनाना होगा, एनर्जी को सेव करना होगा, टेक्नोलॉजी को एफिशिएंटली यूज करना होगा, लेबर को अननेसेसरी नहीं बैठना चाहिए, और जो उनकी आगे मार्केटिंग डिपार्टमेंट का है, दे आर सपोज टू यूज द रैशनल आउटपुट के साथ साथ वो चीज़ें भी मार्केट हो रही हैं।
An organization is in problem when if its human resource is not productive. Productivity में बाकी भी चीज़ों का बहुत ज़्यादा role है, लेकिन he just simply says के ज़्यादा organization problem में उस वक्त आती है जब उसका human resource जो है वो proper input ना दे रहा हो, proper productive ना हो, फिर organization पे थोड़ा ज़्यादा time आ जाता है. हमने reasons to improve productivity के बाद हम बात कर रहे थे methods to improve productivity. प्रोडक्टिविटी इम्प्रूव करने के लिए कौन कौन से मेथड्स की जरूरत है. बेसिकली नाउ विल बी एड्रेसिंग हाउ द प्रोडक्टिविटी कैन बी इम्प्रूव. डिफरेंट मेथड्स कौन कौन से हो सकते हैं. नंबर एक, इन इफेक्टिव टाइम इन वर्क कंटेंट फ्रंट. हमें पहला बात तो यह है कि जो इफेक्टिव टाइम है उसको हमेशा इंश्योर करना है बाई मैक्सिमम एफर्ट्स एंड वेंचर्स. दिस इंक्लूड्स द रोल ऑफ मैनेजमेंट, सुपरवाइजर्स, लाइन मैनेजर्स एंड टॉप मैनेजमेंट. इन इफेक्टिव टाइम जो है ना उसके वर्क कंटेंट को निकालना है, या काम होगा या रेस्ट होगी. जैसे मैं बात अक्सर करता हूं, या हम काम कर रहे हैं या रेस्ट कर रहे हैं. हमारे यहाँ प्रोडक्टिविटी को जो चीज एड्रेस करती है एज ए नेशन, मैं आपसे शेयर करता हूँ कि हम काम के वक्त घर का सोच रहे होते हैं और घर में दफ्तर का सोच रहे होते हैं. दैट इज अ वर्स्ट एग्जाम्पल ऑफ द प्रोडक्टिविटी. आप जहां हैं प्लीज कीप द कंसेप्ट ऑफ यूनिकनेस. मेरे रब को तन्हाई, सिंगल साइडेड, वन यूनिट तन्हाई, बहुत वन यूनिट थिंकिंग स्टाइल बहुत पसंद है. आप जहां हैं उधर रहें, प्लीज रिमेन इन प्रेजेंट. एक फ्रेंच स्कॉलर ने भी इस पर बड़ी लंबी बात की हुई है कि रिमेन इन प्रेजेंट वन टाइम एट वन वर्क. कि इन इफेक्टिव काम को ये रिड्यूस करने का बहुत अच्छा तरीका है कि फिर यू आर थिंक ऑफ दैट स्टेट सिनेरियो आर वेंचर. हमारे यहां ये प्रॉब्लम है कि एज ए होल गवर्नमेंट सेक्टर में स्पेशली, कि जब हम घर पे होते हैं तो हम दफ्तर का सोच रहे होते हैं और जब दफ्तर में होते हैं घर का सोचते हैं. देर बाय हम अपने इन इफेक्टिव टाइम को बहुत ज्यादा इंक्रीज करते हैं एंड दैट गोज नेगेटिवली. सेकंड इज प्रोडक्ट एंड प्रोसेस फ्रंट. जो प्रोडक्ट हम एंड पे चाहते हैं, जो प्रोडक्ट हम वी लाइक इट, हमने टारगेट की हुई है, और उसका प्रोसेस फ्रंट की तरफ हम देखते हैं कि जी प्रोसेस की तरफ वो कैसा जा रहा है. प्रोडक्ट और प्रोसेस दोनों को हम एड्रेस कहते हैं. थर्ड इज लेबर फ्रंट. आप लेबर फ्रंट पे तवज्जो दें कि लेबर की लॉयलिटी, लेबर की इनपुट, लेबर की ऑर्गेनाइजेशन के साथ बॉन्डेज, लेबर की टीम वर्क, वो सारी इंटैक्ट रहनी चाहिए. जब वो इंटैक्ट है तो चीजें बेहतर शेप में चलेंगी. जब चीजें बेहतर शेप में चलेंगी तो लेबर प्रोडक्टिविटी की वजह से ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्टिविटी बेहतर हो जाएगी. नेक्स्ट इज बिल्डिंग ट्रस्ट टू इंप्रूव प्रोडक्टिविटी एज ए होल. प्रोडक्टिविटी इज नॉट वन पर्सन जॉब. सीईओ नहीं कह सकता जी मैं ही प्रोडक्टिविटी बढ़ाऊंगा. इट्स अ टीम वर्क, टीम एफर्ट. सीईओ से लेके वर्कशॉप फ्लोर तक, लोअर सीनियरिटी वर्कर से लेकर टॉप मोस्ट मैनेजर, जो सीनियर मोस्ट मैनेजर है, जीएम है, उस तक दे नीड टू सेट देयर गोल्स कि ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, हमने टाइम वेस्टर्स काम कर रहे हैं, हमने प्रोडक्शन ओरिएंटेड रहना है, हमने इशू बेस्ड रहना है, ईगोइस्टिक नहीं होना, नॉन ईगोइस्टिक अप्रोच होनी चाहिए, लेबर प्रोडक्टिविटी इंप्रूव करनी है विच इज अ मेजर पार्ट ऑफ इट, और फिर इस तरह प्रोडक्टिविटी इंप्रूव होगी. इसलिए उन्होंने कहा बिल्डिंग ट्रस्ट टू इंप्रूव प्रोडक्टिविटी, राइट. इंसेंटिव्स एंड बोनस फ्रंट. तो दूसरी तरफ आप जब इतना लोगों से मोटिवेट कर रहे हैं, टीम स्पिरिट जनरेट कर रहे हैं, चीजों को बेहतर एंगल से लेके जा रहे हैं, तो यू नीड टू अनाउंस द इंसेंटिव्स फॉर द गुड वर्कर्स एंड ऑब्वियसली जिसको हम कॉन्सेप्ट ऑफ कैरेट एंड स्टिक भी कहते हैं. इस केस में स्टिक नहीं है, इट इज द कंसेप्ट ऑफ कैरेट. क्या आप अवार्ड सिस्टम, फाइनेंशियल अवार्ड दें लोगों को जो अच्छे वर्कर्स हैं, उनको लुक आफ्टर करें, उनको एक्नॉलेज करें और उनको बेहतर तरीके से एक्नॉलेज करें. यूज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट रिडक्शन फ्रंट. देन इज द यूज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट रिडक्शन फ्रंट. जो इलेक्ट्रॉनिक्स वेस्ट है, अननेसेसरी टाइम वेस्ट हो रहा है आईटी पे, चीजों पे, इन फोकस्ड अप्रोच को मैं इसको अगर दूसरी तरह, दूसरे एंगल से करूं तो मैं ये कहूंगा ऑलवेज कीप द फोकस्ड अप्रोच. तो फोकस अप्रोच रखनी पड़ेगी. सिक्स सिग्मा एक अच्छा मेथड है प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट के लिए. ये नो वन फॉल्ट इन वन मिलियन वाला कंसेप्ट है कि फिर वन फॉल्ट इन वन मिलियन से आप रिड्यूस होते होते आप उस पॉइंट पे आते हैं कि नो फॉल्ट एट द एंड, उस पे आते हैं आप, राइट जी. प्रोडक्टिविटी मॉडल जो है, इसके बाद हम ये प्रोडक्टिविटी मॉडल को अगर गौर से देखें, इसको जरा रिव्यू करते हैं. इस मॉडल को अगर, दिस इज नोन एज द मीनिंग सिस्टम, और इसका अगर तसली से गौर करें कि इट इज द मेन सर्कल ऑफ मीनिंग सिस्टम और लर्निंग सिस्टम दोनों का, ये एक कंबाइंड सर्कल है. अच्छा, इस मॉडल में अगर आप सबसे पहले आते हैं इनपुट की तरफ,
इनपुट में आपके पास है मटेरियल रिसोर्सेज हैं, मटेरियल रिसोर्सेज के बाद ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, और ह्यूमन रिसोर्स के बाद टेक्नोलॉजी है। अच्छा, ये चीजें आपने इनपुट पे डाल दी, ये आपको चाहिए किसी भी प्रोडक्ट की फॉर्मुलेशन के लिए, आपने इसको ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस में डाल दिया। जब आप इसको ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस में डालते हैं तो ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस में देर आर डिफरेंट सिस्टम्स विच आर गोइंग ऑन, जो डिफरेंट सिस्टम्स हैं जो चल रहे हैं, जो ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, और उन सिस्टम्स को स्ट्रेंथ करके ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस बनता है, और ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस के बाद स्टेट पे आप आउटपुट्स पे आ जाते हैं। आउटपुट में क्या है जी, आउटपुट में है क्वालिटी, क्वालिटी क्या है, फिर आउटपुट में क्वांटिटी है, क्वांटिटी उस प्रोडक्ट की, और अबव ऑल कि कस्टमर का बॉन्डेज आपके साथ क्या डेवलप हुआ है, कस्टमर का कॉन्फिडेंस आपने क्या अचीव किया है, दैट इज द कस्टमर रिलेशनशिप, ये आउटपुट्स हैं। अच्छा, अगर दोबारा इसी मॉडल को हम फोकस थोड़ा करें गौर से, तो अगर आप देखें कि इनपुट की एफिशिएंसी ये है कि जितना अच्छा इनपुट, इनपुट की जितनी एफिशिएंटली आप चीजें ये तीनों इनपुट्स यूज करेंगे उतना, और साथ आप इफेक्टिवनेस रखेंगे, तो ये दोनों वेरिएबल्स हैं जो बीच में प्रोडक्टिविटी के एनहांसमेंट में दोनों अहम तरीन पिलर के तौर पे यूज होते हैं। राइट, आगे हम प्रोडक्टिविटी मॉडल पे अगर जाएं तो सबसे पहले एफिशिएंसी की बात हमने की, एफिशिएंसी में मटेरियल रिसोर्सेज, ह्यूमन रिसोर्स, टेक्नोलॉजी ये आ जाते हैं। फिर आगे सिस्टम्स की बात जब हम करते हैं तो सिस्टम्स में डिफरेंट प्रोसीजर्स आते आते हैं, उनके स्टैंडिंग प्रोसीजर्स हैं, उनके वर्कशॉप फ्लोर प्रोसीजर हैं, इंस्पेक्टिंग प्रोसीजर्स हैं, उनकी डिफरेंट और चीज़ें आ जाती हैं कि जी इनको इंस्पेक्शन, स्टोरेज, सप्लाई चेन, इन्वेंट्री मैनेजमेंट के प्रोसीजर्स हैं। उसके बाद आप जब इफेक्टिवनेस के लिहाज से आउटपुट पे आते हैं तो उसमें क्वालिटी आ जाती है, क्वान्टिटी आ जाती है, कस्टमर रिलेशनशिप्स आ जाते हैं कि आप उसको किस तरह लेके चलते हैं। अभी आप आ जाएं फंक्शनल सिस्टम्स की अगर हम बात करें, फंक्शनल सिस्टम ये वो सिस्टम्स हैं जो प्रोडक्ट की प्रोडक्शन के लिए डिफरेंट ऑपरेशंस के हिस्सा हैं, फंक्शन करते हैं तो प्रोडक्ट प्रोड्यूस होती है। मसलन मैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की आपसे एक एग्जांपल शेयर करता हूँ, मैन्युफैक्चरिंग आप प्राइवेट सेक्टर कार जो कैसे होती है, इफ़ यू सी द ऑर्गेनाइजेशन आर द फर्म गेट्स द रॉ मटीरियल, उस रॉ मटीरियल की उन शीट्स को जो रॉ शीट्स हैं वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी सेट डिज़ाइन के तहत उसको रोल करती है, फिर उसकी सोफिस्टिकेटेड किस्म की वेल्डिंग्स होती हैं, फिर उस जगह का जो ढांचा या स्ट्रक्चर है वो लाइन असेंबली के तहत एक कन्वेयर बेल्ट पे चलता है, जो जो चीज़ें फिट होनी है वन बाय वन वो फिट होती जाती है, एंड पे उसकी फिर क्वालिटी इंश्योरेंस, क्वालिटी कंट्रोल और वो साथ साथ किया जाता है। सो वी कुड से फंक्शनल सिस्टम हर वो चीज़ है जो प्रोडक्ट की फिजिकल कंप्लीशन की तरफ उस प्रोसेस का हिस्सा है। प्रोडक्शन सिस्टम में क्या चीज़ें आ जाती हैं, प्रोडक्शन सिस्टम में आपकी रिपेयर्स आ जाती हैं, मेंटेनेंस आ जाती है कि आपने रिपेयर की, मेंटेन करते हैं आप, फिर आपकी डिलीवरी भी आ जाती है कि हाउ यू डिलीवर्ड द प्रोजेक्ट टू द डिलीवर्ड द प्रोडक्शन टू द प्रोडक्ट टू द कस्टमर, उसका तरीके कार क्या था, जैसे आपने वो डिफरेंट कंपनीज की कारों का देखा होगा, दे अलाउ यू वन ईयर वारंटी गारंटी विद द 20,000 रनिंग, बेसिकली वो डिलीवरी के बाद एक अश्योरेंस होती है या एक कॉन्फिडेंस होता है जो कस्टमर को दिया जाता है। देन इज द प्रोडक्शन, ऑब्वियसली प्रोडक्शन भी उसका हिस्सा है। दूसरी तरफ जो सर्विसेज हैं, इन सर्विसेज की ट्रांजैक्शन करते हैं जो आप गेस्ट या क्लाइंट या कस्टमर के साथ, चार सर्विसेज उसने कमिट करती है ऑर्गेनाइजेशन, मेंटेनेंस, डिलीवरी, प्रोडक्शन और रिपेयर्स, मेंटेनेंस, डिलीवरी, प्रोडक्शन एंड रिपेयर, इन चार को वो इंश्योर करते हैं कि इनसे बातचीत वगैरह हो सके। हमने ऊपर प्रोडक्टिविटी मेथड देखा, नीचे देखिएगा लर्निंग सिस्टम्स भी, उन्होंने कहा जी अगर एफिशिएंसी रिड्यूस होगी तो यू नीड टू इंक्रीज द इफेक्टिवनेस, अगर एफिशिएंसी आपने मेंटेन की है तो देन यू इंक्रीज द इफेक्टिवनेस, एंड देन अगर एफिशिएंसी आपकी अगेन रिड्यूस हो रही है देन यू मेंटेन द इफेक्टिवनेस, ये डिफरेंट प्रोपोर्शन, डायरेक्टली प्रोपोर्शन है, फॉर एग्जांपल एफिशिएंसी डायरेक्टली प्रोपोर्शन इफेक्टिवनेस से, और इंक्रीज इन ऑल द प्रोडक्टिविटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू इट्स इफेक्टिवनेस एंड द प्रोडक्टिव, तो प्रोडक्ट जो है उसके लिए।
अभी इसके बाद हम बातचीत करेंगे प्रोडक्टिविटी मैनेजमेंट मेजरमेंट मॉडल्स, प्रोडक्टिविटी मैनेजमेंट के मेजरमेंट मॉडल्स कौन कौन से हैं उस पे बात होगी। प्रोडक्टिविटी मैनेजमेंट मेजरमेंट मॉडल्स, प्रोडक्टिविटी मैनेजमेंट के जो मेजरमेंट मॉडल्स हैं उन पे थोड़ी बात करेंगे हम। द रेशियो बिटवीन आउटपुट ऑफ वर्क एंड इनपुट ऑफ रिसोर्सेज यूज इन प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग वेल्थ इज प्रोडक्टिविटी मैनेजमेंट। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कहती है द रेशियो बिटवीन आउटपुट ऑफ वर्क एंड इनपुट ऑफ रिसोर्सेज यूज इन द प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग वेल्थ। प्रोडक्टिविटी को मैथमेटिकली इन्होंने डिफाइन किया आगे, दैट सेज आउटपुट विद इन डिफाइंड टाइम एंड गुड क्वालिटी। विद इन डिफाइंड टाइम और गुड क्वालिटी के दौरान जो आउटपुट है उसको लिया जाता है, फिर इनपुट को लिया जाता है। अगर आप इसको ब्लॉक डायग्राम के लिहाज से देखें तो इनपुट जनरेट होता है जो प्रोसेस में जाता है, जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं वो साइड पे हो जाती हैं और फिर आउटपुट प्रोडक्ट फाइनली निकल आ जाती है। इट इज द रेशियो बिटवीन द अमाउंट प्रोड्यूस्ड एंड द अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज यूज्ड इन द प्रोडक्शन। ये एक रेशियो है प्रोडक्टिविटी, जो अमाउंट प्रोड्यूस्ड और अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज यूज्ड इन द प्रोडक्शन है। द डेफिनेशन अप्लाइज टू एन इंडस्ट्री और एन इकोनॉमी एज ए होल। ये जो डेफिनेशन है किसी इंडस्ट्री को या इकॉनमी को एज ए होल ये एप्लीकेबल होती है, एज ए होल इसको लिया जाता है। सो वी हैव रेड के जी इनपुट के थ्रू जो प्रोसेस के थ्रू आगे आउटपुट के सिस्टम में जाती है तो प्रोडक्टिविटी को एज ए होल लिया जाता है कि प्रोडक्टिविटी उसके क्या है। हमने बात की इंट्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी की, उसके बाद हमने अभी बात की यूनिट्स ऑफ इनपुट मीन्स रिसोर्सेज यूटिलाइज्ड। जब भी हम इनपुट की बात करते हैं जो हमने रिसोर्सेज यूटिलाइज किए उनकी बात होती है। यूनिट्स ऑफ आउटपुट मीन्स एनीथिंग जनरेटेड फ्रॉम प्रोडक्ट। इनपुट पे जब हमने बात की तो इट इज द रिसोर्सेज यूटिलाइज्ड, जब हमने आउटपुट की बात की एनीथिंग जनरेटेड फ्रॉम द प्रोडक्ट, जो भी आपने उस प्रोडक्ट से जनरेट की, दैट इज लैंड इन हेक्टर्स फॉर एग्जाम्पल, मटीरियल इन मेट्रिक टन्स, प्लांट एंड मशीनरी, मशीनरी आवर्स एंड पीपल मैन आवर्स एंड कैपिटल रुपीज, ये डिफरेंट चीजें हैं जो हमने उससे जनरेट की और उसको हमने किस तरह लिया। फॉर एग्जाम्पल अ वर्कर प्रोडक्शन 100 पीसेज इज नाउ एबल टू प्रोड्यूस 130 पीसेज आफ्टर अंडरगोइंग ट्रेनिंग सेशन। अगर उसने ट्रेनिंग की और उसको उसने उस लिहाज से देखा कि वो प्रोडक्ट उसकी 100 की जो है 130 पे जा चुकी है तो इट इज इंक्रीज बाई 30%। सो वी से द प्रोडक्टिविटी इज इंक्रीज बाई 30% बिकॉज नो द आउटपुट इज 130 इंस्टेड ऑफ 100, राइट। सो हमने ये बात की कि जो रिसोर्सेज यूटिलाइज हुए और जो आउटपुट की प्रोडक्ट्स की चीजें हमें मिली और जिनको हमने उसमें फॉर एग्जांपल लैंड हो हेक्टर्स में, उसकी कोई भी यूनिट जो हो सकती है, उसका मटेरियल हो, उसका प्लांट हो, मशीनरी हो, लोग हो, मैन आवर्स और कैपिटल हो, वो आउटपुट अगर बड़ा है तो दैट इज विद द सेम अमाउंट ऑफ इनपुट, सो द इट इज द ऑन द ट्रैक टुवर्ड्स द एनहांसमेंट ऑफ प्रोडक्टिविटी। नाउ वी विल टॉक अबाउट द फैक्टर्स अफेक्टिंग प्रोडक्टिविटी। वो कौन से फैक्टर हैं और कौन सी चीजें हैं, वो कौन से इश्यूज हैं, हु कुड अफेक्ट द प्रोडक्टिविटी। नंबर वन इज इन्होंने बेसिकली दो हेडिंग्स में डिवाइड किया हमने। वन इज कंट्रोलेबल आर इंटरनल फैक्टर्स एंड अदर्स आर अनकंट्रोलेबल आर एक्सटर्नल फैक्टर्स। यानी ये अभी उन फैक्टर्स की हम बात करने जा रहे हैं जो प्रोडक्टिविटी को अफेक्ट करते हैं डायरेक्टली। एक तो कंट्रोलेबल हैं, इनको कहते हैं, या इंटरनल भी कह सकते हैं। दूसरे अनकंट्रोलेबल हैं या एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं। फर्स्टली विल टच अपॉन द कंट्रोलेबल फैक्टर्स। प्रोडक्ट फॉर एग्जाम्पल, पहला फैक्टर प्रोडक्ट है, एक्सटेंड टू विच इट मीट्स रिक्वायरमेंट, के उस प्रोडक्ट की प्रोफाइल जो है, उस प्रोडक्ट की जो फाइनली आउटपुट है, जो फिनिश प्रोडक्ट है, वो किस एक्सटेंड तक बेसिक रिक्वायरमेंट मीट कर रही है इसके। दिस सेकंड इज द प्लांट एंड द इक्विपमेंट, कि जो प्लांट और इक्विपमेंट है उसकी अवेलेबिलिटी एंड रिडक्शन ऑफ आइडल टाइम, यानी जो प्लांट और इक्विपमेंट है उसको आपने कितना 100% अवेलेबल रखा है, तभी आपकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी। देखिए पहला फैक्टर हमने बात की थी प्रोडक्ट, प्रोडक्ट में स्टेट में हमने कहा कि रिक्वायरमेंट कितने परसेंट तक मीट कर रही है। उसके बाद हमने बात की प्लांट और इक्विपमेंट की, उसमें है उस
उसके प्लांट और इक्विपमेंट के दो इश्यूज हैं, नंबर एक तो उसकी अवेलेबिलिटी और नंबर टू उसका रिडक्शन ऑफ आइडल टाइम। जैसे आप देखते हैं कि प्लांट भी होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी होता है, महीनों प्लांट खराब होता है। क्या जी मैन्युफैक्चरिंग क्यों नहीं हो रही कपड़े की, ये जी इसका प्लांट खराब है, कितने भी को पुर्जे आने हैं, जर्मनी से आने हैं, फॉरन से आने हैं, तो इट दी आइडल टाइम गोज टू दी नॉट वीक्स, इट गोज टू दी मंथ एंड ईयर्स। सो उस पर आइडल टाइम को जो वो फारक टाइम है उसको आप कितना कंट्रोल करते हैं। दी थर्ड फैक्टर विच कैन अफेक्ट द प्रोडक्टिविटी दैट इज द ऑटोमेशन। इसकी बेहतरीन एग्जाम्पल आपके सामने सीएनसी मशीन्स हैं, कंप्यूटराइज्ड न्यूमेरिकली ऑपरेटेड मशीन्स। आप एक कंप्लीट सेट ऑफ रिक्वायरमेंट फीड कर देते हैं उस मशीन के अंदर और दूसरी तरफ रॉ इनपुट या शीट्स लगा देते हैं, वो डिजाइनिंग में फैब्रिकेशन पे उसी डिजाइन की सारी रात वो मशीनें जो इवन इट डज द जॉब इक्विवेलेंट टू द 100 ह्यूमन बीइंग्स, वो सारी रात मशीन यू हैव गॉन बैक बट यू हैव कंप्यूटराइजली कंप्यूटरली उसमें कंप्यूटराइज प्रोग्राम डाल दिया, उसमें द मशीन इज वर्किंग। ऑटोमेशन, दिस इज अ कंसेप्ट ऑफ ऑटोमेशन। ऑटोमेशन में आपके टाइम वेस्टर्स कम होते हैं और ऑटोमेशन को आप कितना इंश्योर कर रहे हैं। नेक्स्ट इज द मटीरियल एंड एनर्जी, रिड्यूस मटीरियल एंड एनर्जी कंजप्शन। आप मटीरियल भी रिड्यूस करते हैं, एनर्जी भी रिड्यूस करते हैं। यू ओनली यूज द एनर्जी वंस यू आर ऑन वर्क। अनफेयरली काउंटर प्रोडक्टिव तौर पर नेगेटिवली बगैर किसी इंटेंशन के लाइटें ऑन कर देना, पूरे प्लांट की लाइटें ऑन हैं, काम बिल्कुल नहीं हो रहा, दैट इज नॉट अ वाइज ऑप्शन। फिर दूसरा, मटेरियल बाहर पड़ा है धूप में, बारिश में, वेदर हैजर्ड्स आ रही हैं, यू नॉट कॉन्शियस टू सेव ऑन दी मटेरियल। एक प्रोडक्ट जिस पे आपका 100 रुपया लग रहे हैं, आपका 500 रुपया लग रहा है, जी मटेरियल खराब हो गया था, वो भी तो ओवर हेड में आएगा। सो यू नीड टू बी कॉन्शियस अबाउट दी मटेरियल एंड एनर्जी इशूज। अदर इज दी ह्यूमन फैक्टर्स, मोटिवेशन एंड ट्रेनिंग। ह्यूमन बींग्स, जो आपकी स्किल है, जो आपका कैपिटल, जो ह्यूमन कैपिटल है, हाउ मच दे आर मोटिवेटेड हैं, कितना ऑर्गेनाइजेशन की हेल्थ के लिए, ऑर्गेनाइजेशन की वेलफेयर के बीइंग के लिए, वो उस प्रोजेक्ट के साथ आपके कितने हैं कि हमने एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम रोशन करना है। और बाज केसेस में दे आर वेल मोटिवेटेड बट दे आर नॉट ट्रेंड एनफ। सो ये दो फैक्टर हमने जेहन में रखने हैं, उनको मोटिवेशन मोटिवेटेड भी रखना है, चार्जअप भी रखना है, लेकिन दे शुड बी ट्रेंड ऑल्सो ऑन द सब्जेक्ट टू परफॉर्म। नेक्स्ट इज दी वर्क मैथड्स, कि उनका वर्क मैथड क्या है, कि वर्क मैथड किस तरह इम्प्रूवमेंट इन दी वे ऑफ डूइंग थिंग्स, कि उनका वे ऑफ डूइंग थिंग्स है टैकलिंग का साइंटिफिक प्लान एक प्रोसीजर के तहत है, तो वो अच्छा इम्प्रूव करेंगे। अगर हैप हैजर्ड है, इम्प्राचू है, अनऑर्गेनाइज्ड है, उनके प्रोसीजर्स लिखे हुए नहीं है, लोग ट्रेंड नहीं है, तो उस पर टाइम वेस्ट ज्यादा होगा। सो इट नीड्स टू बी वर्किंग एज पर दी सिस्टम एंड स्टैंडिंग आउट प्रोसीजर्स। नेक्स्ट इज दी मैनेजमेंट स्टाइल, तो मैनेजमेंट स्टाइल में मैनेजमेंट की कम्युनिकेशन क्या है, कितने क्लोज हैं वो अपने ग्रुप के साथ, अपनी टीम के साथ, वो कैसे स्पीरिडी कोर उनकी कैसे है, पॉलिसी उनकी क्या है, किस पॉलिसी के तहत वो चल रहे हैं, और उनके प्रोसीजर्स क्या हैं कि वो किस प्रोसीजर के तहत चलते हैं। सो इंटरनल फैक्टर्स में हम दोबारा बात कर लेते हैं इसकी समरी, दैट इज द प्रोडक्ट, प्लांट एंड इक्विपमेंट, टेक्नोलॉजी ऑटोमेशन है, मटेरियल एंड एनर्जी है, ह्यूमन फैक्टर्स है, वर्क मेथड्स है, और मैनेजमेंट स्टाइल है। ये वो फैक्टर्स हैं जो इंटरनल फैक्टर्स हैं या कंट्रोलेबल फैक्टर्स हैं विद एन ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा, कुछ फैक्टर्स अनकंट्रोलेबल भी हैं, ऑर्गेनाइजेशन के बियॉन्ड स्कोप हैं, बियॉन्ड कंट्रोल हैं, उनको हम एक्सटर्नल फैक्टर्स भी कहते हैं। उनमें आ जाती है नेचुरल रिसोर्सेज, कि नेचुरल रिसोर्सेज उस एरिया में आपको कैसे मिल रहे हैं। जो मसला नेचुरल रिसोर्सेज में आ जाता है मैन पावर, उस एरिया की मैन पावर अवेलेबल है आपको, लेबर का एप्टीट्यूड है ऐसा, लेबर प्रोएक्टिव है, लेबर मोटिवेटेड है, मैन पावर, लैंड एंड रॉ मटेरियल्स, ये तीन अनकंट्रोलेबल हैं जो नेचुरल रिसोर्सेज में आते हैं। कि मैन पावर आपको कहाँ से मिल रही है, लैंड आपकी कैसी है रिसोर्सेज के लिए, जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए, और रॉ मटेरियल आपको उस पर कितना आपका खर्चा आ रहा है, ट्रांसपोर्टेशन पे, उसकी प्रोविजन पे, उसकी इन्वेंट्री पे, उसकी सप्लाई चेन पे। सेकंड फैक्टर इज गवर्नमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। गवर्नमेंट तो इट्स बहुत क्लियर है कि गवर्नमेंट जो है अगर इंडस्ट्री फ्रेंडली है, उसके लॉज थोड़े सॉफ्ट हैं, दे इनकरेजिंग द पीपल टू वर्क, प्रोडक्टिव गवर्नमेंट है, वाइब्रेंट है, उसके अपने इंटरेस्ट नहीं है, उसके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है, अपने कोई उनकी रिक्वायरमेंट्स नहीं है, अच्छे कल्चरल नॉर्म्स हैं, प्रिंसिपल्स एंटरटेन, तो दे परफॉर्म वेल। और इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या हो रहा जाता है, ट्रांसपोर्ट, पावर एक्सेट्रा, कि ट्रांसपोर्ट कैसी है, इसकी पावर क्या है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, बाकी इम्यूनिटीज कैसे मिल रही हैं उसको।
Right, जी, वी वर टॉकिंग अबाउट द डिफरेंस बिटवीन प्रोडक्टिविटी एंड परफॉर्मेंस. प्रोडक्टिविटी और परफॉर्मेंस में क्या डिफरेंस है, ये स्लाइड जरा उसे एलोकेटली कवर करेगी. प्रोडक्टिविटी क्या है, आउटपुट रिलेशन टू इनपुट, यानी जो हमने पहले पढ़ा. परफॉर्मेंस क्या है, परफॉर्मेंस सिर्फ ओनली एंड ओनली आउटपुट फोकस्ड होती है. प्रोडक्टिविटी में एज ए होल आप आउटपुट को भी देख रहे होते हैं, इनपुट को भी देख रहे होते हैं, पहला डिफरेंस. दूसरा डिफरेंस है प्रोडक्टिविटी इज मैथमेटिकली हम लिखते हैं आउटपुट डिवाइडेड बाय इनपुट. आउटपुट को जब इनपुट पे डिवाइड किया तो आपकी प्रोडक्टिविटी आ जाती है. परफॉर्मेंस का इंडेक्स होता है, दिस इज इक्वल टू एक्चुअल वर्क डन, जो एक्चुअल वर्क है, और डिवाइडेड बाय एक्सपेक्टेड आर द स्टैंडर्ड वर्क. सो प्रोडक्टिविटी इज समवट सिंपलर के आउटपुट को डिवाइड बाई इनपुट कर दिया, या उनके सारे इनपुट के जितने एडिशन हैं उनके वेरियंट्स हैं उसको ऐड कर लिया. लेकिन परफॉर्मेंस इंडेक्स के केस में आता है एक्चुअल वर्क डन, जो अनग्राउंड काम हुआ है और जो एक्सपेक्टेड वर्क था उसको उस पर डिवाइड कर दिया. फॉर एग्जाम्पल, इट टेक्स 3 meters ऑफ क्लोथ टू मेक अ कोट. आपको एक कोट बनाने के लिए फॉर एग्जाम्पल 3 meter कपड़ा चाहिए. इन अ डे प्रशांत इज एक्सपेक्टेड टू मेक 50 coats. ही मेक्स 40 coats फ्रॉम 111 meters ऑफ क्लोथ. सो इसका परफॉर्मेंस इंडेक्स क्या आया, जब हमने डिवाइड किया तो 80%, प्रोडक्टिविटी 108%, और क्लोथ प्रोडक्टिविटी जो है 0.36% पर मीटर, उसी फॉर्मूले में जब आपने उसको पुट अप किया था. राइट जी, परफॉर्मेंस इंडेक्स भी आ गया, प्रोडक्टिविटी भी आ गई, और क्लोथ प्रोडक्टिविटी भी सारी फॉर्मूले के मुताबिक आ गई. बेनिफिट्स ऑफ इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, अभी जब प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, जब हम कहते हैं कि प्रोडक्टिविटी एज ए होल इंक्रीज होने से कुछ बेनिफिट्स आएंगे, तो उसके क्या क्या लाइकली बेनिफिट्स अमर्ज हो रहे हैं. अच्छा, पहले बेनिफिट्स है टू वर्कर्स. वर्कर्स के लिए इट वुड यील्ड मोर वेजेस, फाइनेंशियल इंसेंटिव है, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बेहतर होगा, वेजेस बेहतर होंगी, क्वालिटी लाइफ होगी, बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. जब वेजेस होगी तो बेहतर, तो बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होगी. फिर उसके बाद उनकी इम्प्रूव्ड मोरल होगा. मोरल का तल्लक है डायरेक्टली फाइनेंशियल एडवांटेज से और आपकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से, ऑन गोइंग प्रोसेस से, सैलरी से. जब ये सारी चीज़ें बेहतर मिलेंगी, इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, तो जो ओनर है, जो चीफ एग्जीक्यूटिव है, वो भी उनको पे करेगा और वर्कर का मोरल भी हाई होगा. सेटिस्फाइड होंगे एज ए होल, एक अच्छे खुशहाल वर्कर होंगे, सेटिस्फाइड होंगे, रिजल्टिंग इन टू गुडविल. एक अच्छी गुडविल जनरेट होगी एज ए होल, जिसे हम कहते हैं विन विन सिचुएशन. उर्फ़ आम में कहते हैं कि इट्स अ विन विन सिचुएशन, वर्कर इज हैप्पी बिकॉज प्रोडक्टिविटी इज मोर, प्रोडक्टिविटी इज मोर बिकॉज फंड्स आर मोर, इकोनॉमी इज बीइंग स्ट्रॉन्गर, सो द ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट स्पेंडिंग ऑन वर्कर्स आल्सो. सेकंड इज टू द ऑर्गेनाइजेशन. ऑर्गेनाइजेशन को अगर हम फोकस करें तो इंक्रीज प्रोडक्टिविटी के ऑर्गेनाइजेशन को क्या क्या फायदे हैं. नंबर वन, हायर प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. ऑर्गेनाइजेशन की सबसे पहले तो उनकी एक गुडविल, उनका नाम जनरेट होगा, ब्रांड नेम चलेगा, पीपल वुड नो देम कि इट्स अ गुड ऑर्गेनाइजेशन, इट्स अ सेट ऑफ गुड पीपल, मैनेजमेंट स्टाइल बेहतर है जी, दे विल अर्न द बेटर रिप्यूट. और उससे हटके इनकी प्रोडक्शन अच्छी होगी, हायर प्रोडक्शन होगी, और गुड्स और सर्विसेज में उनका एक अच्छा नाम होगा, एक अपनी रेपो डेवलप होगी. रिडक्शन इन कास्ट, जब रिडक्शन इन कास्ट होगी तो अल्टीमेटली इट विल लीड टू द इंक्रीज इन प्रॉफिट. जब कास्ट कम आएगी तो प्रॉफिट मार्जिन बढ़ जाएगा उनका. देन इज दी हाई टर्नओवर. जब टर्नओवर किसी बिजनेस में बढ़ता है, मोर प्रॉफिट्स, प्रॉफिट्स बढ़ जाएंगे और डिविडेंड्स भी ऑब्वियसली बढ़ जाएंगे, सो हाई टर्नओवर होगा. देन चीपर गुड्स टू कस्टमर्स. कस्टमर्स को कम्पिटिटिव एनालिसिस में, प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट में कॉन्फिडेंटली ऑर्गेनाइजेशन विद मोर ट्रस्ट, एक अच्छे कॉन्फिडेंट तरीके से, बेहतर मैनर्स के साथ, अच्छी स्टैटिक सेंस के साथ अच्छी प्रोडक्ट ऑफर कर सकेंगे. रेवन्यू टू गवर्नमेंट जनरेट होगा. जब हाई टर्नओवर होगा, प्रोडक्ट रेशियो बढ़ जाएगी, तो उसमें से जो रेवेन्यू पॉसिबल है, जो गवर्नमेंट की रेशियो एज पर दी लॉ ऑफ दी लैंड होते हैं, वो रेवेन्यूज भी देंगे जो स्टेट लॉज के तहत हैं. एंड वाइड स्प्रेड मार्केट्स एंड ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी. मार्केट में स्टार्टिंग फ्रॉम दी लोकल मार्केट टू इंटरनेशनल और ग्लोबल मार्केट, उनका वाइड स्प्रेड होगा और उनमें उनकी बेहतरी के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं. नेशन को क्या बेनिफिट्स होंगे हायर प्रोडक्टिविटी के. हमने पहले वर्कर्स की बात की कि वर्कर्स को क्या बेनिफिट होंगे हायर प्रोडक्टिविटी के, फिर ऑर्गेनाइजेशन को बात की, नो वी कम टू द एज ए होल के नेशन को क्या बेनिफिट होंगे. हायर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, अपॉर्चुनिटीज रेशियो बढ़ती हैं एम्प्लॉयमेंट की,
तो लोग अच्छे होते हैं. यू नो पाकिस्तान इज अ यूथ बल्ज कंट्री. हमारे पास बड़ी हायर रेशो है यूथ की. वी आर स्ट्रांग नेशन एज ए यूथ बल्ज. वी एंजॉय प्लस ऑफ 60% ऑफ द यूथ. तो इस यूथ के बेनिफिट तभी हमें फ्रूट तभी मिलेंगे अगर इनको अच्छी इंप्लाय करेंगे. राइट मैन राइट जॉब पे आएंगे, ये कमिटेड होंगे. अगर ये यूथ अच्छी इंप्लाय नहीं होगी तो इट विल बिकम अ काउंटर प्रोडक्टिव यूथ. और काउंटर प्रोडक्टिव यूथ क्या होगी? फारिग यूथ होगी. डायनेमिज्म तो है, एनर्जी भी है, बट दे आर नॉट बींग एम्प्लाइड एंड गाइडेड प्रॉपरली. तो उससे क्या होगा? स्ट्रीट क्राइम बनेंगे, रॉबरीज बढ़ेंगी, नार्कोटिक्स का ड्रग्स का ट्रेंड बढ़ेगा. सो वी नीड टू बी कॉन्शियस एज ए नेशन ऑल्सो कि हमें एक अपनी इस यूथ बल्ज के बेनिफिट को, इसके फ्रूट्स को लेना चाहिए. हाउ टू एम्प्लाई देम ऑन द राइट टाइम. तो यही बात वो कह रहे हैं, हाई एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज तभी हो सकती है एज ए नेशन इफ वी हैव द हायर प्रोडक्टिविटी रेशियो. इंक्रीज ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, इंक्रीज जीएनपी बनेगी, पड़ेगा ओवरऑल ग्रॉस नेशनल जो आपकी प्रोड्यूस होगा. इम्प्रूव्ड यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, जो रिसोर्सेज की यूटिलाइजेशन है वो ऑप्टिमम होगी. और एक्सपेंशन इन इंटरनेशनल मार्केट, इंटरनेशनल मार्केट में आपकी बेहतर एक्सपेंशन होगी. अच्छा जी, बेनिफिट्स ऑफ प्रोडक्टिविटी टू कंज्यूमर्स एंड सोसाइटी एंड जनरल कम्युनिटी को क्या होंगे, सोसाइटी को जनरली. इट इज इंक्रीज इन सप्लाई ऑफ क्वालिटी गुड्स एंड सर्विसेज, यानी क्वालिटी गुड्स और सर्विसेज में इंक्रीज होगी. रीजनेबल कॉस्ट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज की एक रीजनेबल कास्ट होगी और गुड्स की भी एक रीजनेबल कास्ट होगी क्योंकि कंपटीशन जनरेट हुआ है. और ग्रेटर कस्टमर सेटिस्फेक्शन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन की रेशियो बढ़ेगी, बेहतर तरीके से चीजें आएंगी. वेज टू कैलकुलेट प्रोडक्टिविटी, यानी हम प्रोडक्टिविटी कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, इस पे बातचीत है. वेज टू कैलकुलेट प्रोडक्टिविटी, इसमें आता है पार्शियल प्रोडक्टिविटी. सबसे पहले डिफरेंट तरीके हम डिस्कस करेंगे प्रोडक्टिविटी को कैसे कैलकुलेट करने के. तो सबसे पहले आ रही है पार्शियल प्रोडक्टिविटी. पार्शियल प्रोडक्टिविटी रेशियो ऑफ आउटपुट टू वन पर्टिकुलर क्लास ऑफ इनपुट, ये पहले भी मैंने बात की थी. पूरे आउटपुट की रेशियो एक पर्टिकुलर क्लास के इनपुट से जब लेते हैं तो पार्शियल प्रोडक्टिविटी होती है. पार्शियल प्रोडक्टिविटी मैथमेटिकली कैन बी एक्सप्लेन्ड एज आउटपुट डिवाइडेड बाई अ पर्टिकुलर क्लास ऑफ इनपुट. कोई भी हो सकती है, लेबर हो सकती है, एनर्जी हो सकती है, इंफ्रास्ट्रक्चर हो सकता है, ह्यूमन कैपिटल हो सकता है. ऑफन देयर इज अ फैक्टर व्हिच प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल, ये वो फैक्टर होता है जिसका ओवरऑल प्रोडक्टिविटी की सिनेरियो पूरे में ओवरऑल कैनवस पे बहुत अहम रोल होता है. इट हैज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द ओवरऑल कैनवस ऑफ प्रोडक्टिविटी. देयर इज वन फैक्टर व्हिच इज एन अप्रोप्रिएट फैक्टर फॉर कंपैरिजन, दिस इज कॉल्ड एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन. यानी इसको डायरेक्टली, एक तो यह है कि आप डायरेक्ट कंपैरिजन कर सकते हैं. सच रेशियोज आर यूज फॉर सिलेक्शन ऑफ पर्टिकुलर एरिया ऑफ इंप्रूवमेंट, यानी ये एप्पल टू एप्पल से मेरी इधर इनकी मीनिंग है कि उसी पर्टिकुलर एरिया को किए. ये आप नहीं कर सकते कि आप लेट्स से कि ह्यूमन कैपिटल की बात कर रहे हैं और दूसरी किसी और प्रोडक्टिविटी की दूसरी तरफ आप उसको डिवाइडेड बाई फिनांस कर दें या डिवाइडेड बाई एनर्जी कर दें. उसी एरिया पर रहें जिस एरिया की आप स्टडी एज ए होल करना चाह रहे हैं, उसी पर फोकस्ड रहें. ऑर्गेनाइजेशन कैन यूज दिस फार्मूला टू डिटरमिन परफॉर्मेंस ऑफ लेबर मशीन्स एनर्जी कैपिटल डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन. राइट, ये डिफरेंट उन्होंने बता दी है कि दिस फार्मूला कैन बी यूटिलाइज फॉर द मेजरमेंट ऑफ द लेबर. लेबर्स की मेजरमेंट हो सकती है, मशीन्स की मेजरमेंट हो सकती है, एनर्जी की हो सकती है, कैपिटल की हो सकती है, एक डिपार्टमेंट्स की कंपटीशन हो सकता है, इवन ऑर्गेनाइजेशन का भी कंपेरिजन हो सकता है. इसलिए आज फॉर एग्जाम्पल बजाज ऑटो प्रोड्यूसर्स 5,000 स्कूटर्स इन अ शिफ्ट ऑफ एम्प्लाइंग 2,000 वर्कर्स. फॉर एग्जाम्पल कोई स्कूटर्स की फर्म है, वो 5,000 स्कूटर्स वो प्रोड्यूस कर रही है बाय एम्प्लाइंग 200 वर्कर्स, वेर एज हीरो मोटर्स मैन्युफैक्चरिंग 9,000 स्कूटर्स एम्प्लाइंग 300 वर्कर्स. द प्रोडक्टिविटी इन रिलेशन, यानी एक इंडस्ट्री अल्फा है जिसको मैं कह देता हूँ, वो 5,000 स्कूटर्स प्रोड्यूस कर रही है बाय एम्प्लाइंग 200 वर्कर्स, और दूसरी एक इंडस्ट्री है वो ब्रेवो, वो 9,000 स्कूटर्स दे रही है बाय एम्प्लाइंग 300 वर्कर्स. हीरो हायर कंपेयर टू बजाज ऑटो. ऑब्वियसली अगर इनको डायरेक्ट आप 5,000 का डिवाइड करें 200 से, तो उसकी नस्बत 9,000 के जब 300 से करें तो इनकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा है उसकी. फॉर एग्जाम्पल सेल इट्स, दूसरी जगह उन्होंने एक और, ये तो पहले प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की थी. दूसरी एग्जाम्पल है एक पेट्रोलियम सेल्स इट्स पेट्रोल एट 30,000 विद द हेल्प ऑफ 300
three pumps in area of 100,000 square foot. We were just calculating the ways of calculating productivity में हमारी बात आ रही थी. दूसरी we were just telling कि our petroleum sells its petrol at 30,000 rupees का with the help of three pumps in an area of 1,000 square foot. Whereas why petroleum sells its petrol with rupees 40,000 with the same parameters. Partial productivity space why petroleum is better than R. Obviously, उन्हीं दो पैरामीटर्स के साथ जो सेल है इन द सेम एरिया, एक कंपनी की पर्टिकुलर कंपनी की ज्यादा है और दूसरी की कम है, उसको कंपेयर किया जाए तो एक कंपनी की प्रोडक्टिविटी ज्यादा है. जैसे मैंने शेयर किया था शुरू में फार्मूले के साथ कि प्रोडक्टिविटी इज ऑलवेज कंपेयर्ड विद द सेम पैरामीटर्स, तो उस लिहाज से वो कंपेरिजन किया जा रहा है. वेज ऑफ कैलकुलेटिंग प्रोडक्टिविटी में कुछ इसके एडवांटेजेस भी हैं, कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, जो लिमिटेशंस कह सकते हैं हम उसको. एडवांटेजेस पे पहले हम आ जाते हैं. एडवांटेज ये है कि जब प्रोडक्टिविटी आप कंट्रोल करते हैं, कैलकुलेट करते हैं, उसको कंपेयर करते हैं, उसको एवेल्युएट करते हैं, एनालिसिस करते हैं, तो इट इज इजी टू अंडरस्टैंड, इजीली अंडरस्टैंडेबल होती है, इजी टू ऑब्टेन डाटा, डाटा के लिए भी इजी होता है, इजी टू कंप्यूट दी प्रोडक्टिविटी इंडेक्सेस, उसके डिफरेंट इंडिकेटर्स को भी बेहतर तरीके से कम्यूट किया जा सकता है, ऑब्जर्व किया जा सकता है. इजी टू सेल दी मैनेजमेंट बिकॉज ऑफ दी अबव थ्री एडवांटेज, ऊपर वाले जब आपने उसको अंडरस्टैंड भी कर लिया, डाटा भी ले लिया, तो मैनेजमेंट को भी आप इजीली कंपैरेटिवली मोटिवेट कर सकते हैं, उनको प्राइस कर सकते हैं. सम पार्शियल प्रोडक्टिविटी इंडिकेटर्स डाटा इज अवेलेबल इन इंडस्ट्री वाइड. गुड डायग्नोस्टिक टूल इज टू पिन पॉइंट एरियाज ऑफ प्रोडक्टिविटी इंप्रूवमेंट इफ यूज अलॉन्ग विद दी टोटल प्रोडक्टिविटी इंडिकेटर्स. एंड पे बात कर रहे हैं कि अच्छा प्रोडक्टिविटी, टोटल प्रोडक्टिविटी एनालिसिस वो होता है जिसमें आप पिन पॉइंट करें, नॉट रेशो के साथ, कि अगर उनकी 10,000 रुपीज की पिछली एग्जांपल में सेल कम है तो वाई, वीक एरियाज क्या हैं, हो दे कैन बी अप्रूव, वो पिन पॉइंट होनी चाहिए. अच्छा प्रोडक्टिविटी कैलकुलेशन की कुछ लिमिटेशन हैं, उनमें आ जाते हैं प्रॉफिट कंट्रोल थ्रू दी पार्शल कैन बी हिट एंड मिस अप्रोच, टेंड टू शिफ्ट दी ब्लेम टू दी रॉन्ग एरियाज ऑफ मैनेजमेंट कंट्रोल, don't have the ability to explain overall cost increase if used alone can be very misleading and may lead to costly mistakes. यानी वो कहना ये चाहते हैं कि अगर आइसोलेशन में आप इसके सेगमेंट्स को लेके कैलकुलेट करेंगे तो समटाइम आपकी फाइंडिंग्स गलत भी हो सकती हैं और पिन पॉइंट ना होने की वजह से एक आपका रॉन्ग एनालिसिस भी हो सकता है विच कुड लीड टू दी अल्टीमेटली रॉन्ग गोल सेटिंग बाय द ऑर्गेनाइजेशन. सेकेंड इज दी टोटल प्रोडक्टिविटी. पहली पार्शियल प्रोडक्टिविटी की बात हो रही थी, दूसरी टोटल की बात हो रही है. इसमें इज द रेशियो ऑफ द टोटल आउटपुट डिवाइड बाय टोटल इनपुट. टोटल प्रोडक्टिविटी इज इक्वल टू द टोटल आउटपुट वैल्यू ऑफ प्रोड्यूस एंड टोटल इनपुट वैल्यू ऑफ इनपुट. टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी ये नंबर थ्री पे आती है, इसको टीएफपी भी कहा जाता है, टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी. लेबर एंड कैपिटल आर ऑलवेज कंसिडर्ड इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूटर्स टू द प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन. इन टी एफ पी मॉडल वॉज डिवेलप बाई जॉहन कैंड्रिक ने किया था. ही हैज टेकन लेबर एंड कैपिटल एज ओनली टू इनपुट फैक्टर्स फॉर कैलकुलेटिंग टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी. उन्होंने लेबर को लिया और कैपिटल को ले लिया, बाकी स्मॉल फैक्टर उन्होंने छोड़ दिया, इसको टी एफ पी कहते हैं, टोटल फैक्टर प्रोडक्ट. डाटा इज इजी टू ऑब्टेन, उनका पॉइंट ऑफ व्यू था कि लेबर भी बड़ा इंपॉर्टेंट सेगमेंट है और कैपिटल का भी, ये दोनों का डाटा आराम से एक रियलिस्टिक डाटा लिया जा सकता है, इसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं. इट डजेंट कंसिडर दी impact of material and energy input even though materials constitute 60% of the cost. इस केस में ये बहुत बड़ी लिमिटेशन है कि मटीरियल्स को इन्होंने एड्रेस नहीं किया जो कि एक हैवी एलिमेंट है कास्ट प्रोडक्शन में उसके एंड पे. लास्ट वे टू कैलकुलेट प्रोडक्टिविटी इज द मल्टी फैक्टर प्रोडक्टिविटी. मल्टी फैक्टर प्रोडक्टिविटी में स्कॉट डी सिंक फर्दर डेवेलप्ड द टोटल फैक्टर प्रोडक्टिविटी मॉडल. इन्होंने स्कॉट डी सिंक ने मल्टी फैक्टर किया था इसको, और इसको मल्टी फैक्टर मॉडल कंसीडर्स लेबर मटेरियल एनर्जी एज ए मेजर इनपुट. इस केस में इन्होंने मटेरियल और एनर्जी को, कैपिटल को छोड़ दिया, इन्होंने लेबर को ले लिया, मटेरियल और एनर्जी को ले लिया एज मेजर इनपुट. पिछले ने सिर्फ कैपिटल और लेबर को लिया था, मल्टी फैक्टर वालों ने लेबर को भी लिया, मटीरियल को भी लिया और एनर्जी को भी लिया. कैपिटल वॉज लेफ्ट आउट सिंस इट इज वेरी डिफिकल्ट टू एस्टिमेट हाउ मच कैपिटल इज बींग कंज्यूम्ड इन अ यूनिट ऑफ टाइम. मोनेटाइज नहीं किया जा सकता कि ओवरऑल के इन अ यूनिट ऑफ टाइम कैसे किया था. तो एमएफई मल्टी फैक्टर आउटपुट इज इक्वल टू इनपुट हो गया लेबर एनर्जी एंड मटेरियल. इसके बाद नंबर फाइव पे आया हमारे पास
Smanth's total productivity model. That is, it was the ratio of tangible output to the tangible input. उसमें टोटल प्रोडक्टिविटी को इन्होंने एड्रेस किया, टोटल टेंजिबल आउटपुट एक तरफ ले लिया, टोटल टेंजिबल इनपुट दूसरी तरफ ले लिया, डिवाइडेड बाय आई मीन टोटल टेंजिबल को एड्रेस कर दिया इन्होंने, टोटल टेंजिबल डिवाइडेड बाय दी टोटल आउटपुट डिवाइडेड बाय टोटल टेंजिबल इनपुट. फॉर एग्जाम्पल इन्होंने डिफरेंट चीजें ली, वेयर टोटल टेंजिबल आउटपुट को कैसे एड्रेस किया, इन्होंने फिनिश्ड गुड्स प्रोड्यूस्ड को किया आउटपुट के तौर पर लिया, इन्होंने पार्शियल यूनिट्स प्रोड्यूस को लिया पॉइंट टू, उसको नंबर टू नाम रख दिया, डिविडेंड्स फ्रॉम दी सिक्योरिटीज उसको ले लिया, इंटरेस्ट फ्रॉम दी बॉन्ड्स ले लिया एंड अदर इनकम्स को इकट्ठा कर दिया फाइनेंशियली. इनपुट टेंजिबल इन्होंने क्या लिया, ह्यूमन इनपुट क्या था जी, फिर इन्होंने एम फॉर मटेरियल परचेज क्या था, फिर इन्होंने एफ सी लिया फिक्स्ड कैपिटल क्या था जो लगा हुआ है इसमें, वर्किंग कैपिटल जो रोटेट हो रहा था उस ऑर्गेनाइजेशन में उसको लिया, फिर उन्होंने ई फॉर एनर्जी इनपुट्स लिया एंड एक्स फॉर अदर एक्सपेंस दैट इज टैक्सेस ट्रांसपोर्ट ऑफिशियल कास्ट और अदर इम्प्रॉम्प्टू कास्ट एंड ऑल दैट. एग्जांपल प्रोडक्शन ऑफ रुपीज 80 लाख वाज मैन्युफैक्चर्ड एंड सोल्ड इन अ मंथ, इट कंज्यूम्स लेबर आवर्स वर्थ रुपीज 12 लाख एंड कैपिटल वर्थ रुपीज 48 लाख, सो टीएफई शुड बी आउटपुट डिवाइडेड बाई लेबर प्लस कैपिटल. 80 लाख का आउटपुट आया, 12 लाख एक लगे आपके और 48 लाख एक लगे, 1.33% आपकी प्रोडक्टिविटी आ गई. इसमें छठा मेथड जो है टू मेजर द प्रोडक्टिविटी इज एपीसी मॉडल. एपीसी स्टैंड फॉर द अमेरिकन प्रोडक्टिविटी सेंटर, इसका मॉडल था. इट हैज बीन एडवोकेटिंग अ प्रोडक्टिविटी मेजर्स दैट रिलेट्स प्रॉफिटेबिलिटी विद द प्रोडक्टिविटी एंड प्राइस रिकवरी फैक्टर. प्राइस रिकवरी फैक्टर के साथ है. The price recovery factor takes care of inflation. Price recovery factor जो है address करता है inflation factor को भी. Over a period of time, changes in this factor indicate whether the firm has been able to absorb the changes in the cost. अगर उन्होंने cost में जो changes हैं उसको absorb किया firm ने. He has passed on or has overcompensated the same price of the company's output. Profitability is saleably cost equivalent to quantities of input that is price and quantities of output. Sorry, profitability in gunne address ki saleably cost hogi or quantities of output that is price and quantities of input that is again price. Productivity into price factor ko jab liya inhone to APC model ko address ho gaya. Ways of calculating productivity, iske kuch ke disadvantage bhi hain jo humne baat ki ke actual picture emerge nahi hoti. शुरू में जो पार्शियल प्रोडक्टिविटी के केस में डेटा इज डिफिकल्ट टू, इसके डिसएडवांटेज हैं, डेटा इज डिफिकल्ट टू कंप्यूट जो शुरू में शेयर किया था. डजंट कंसीडर इनटेंजिबल इनपुट्स एंड आउटपुट, इनटेंजिबल चीज़ों को एड्रेस नहीं करती जैसे क्वालिटी एंड दूसरी चीज़ें. एडवांटेज ये हैं, ऑल क्वान्टिफाइबल इनपुट्स आर कंसिडर्ड, जो क्वान्टिफाइबल टेंजिबल इनपुट्स हैं उनको ले लिया जाता है फिगर्स में जो है. इट प्रोवाइड्स फर्म लेवल एंड ऑपरेशन यूनिट लेवल प्रोडक्टिविटी, फर्म को भी एज ए होल एक पिक्चर मिल जाती है कि वेयर वी स्टैंड, और यूनिट लेवल पे भी डिपार्टमेंट लेवल पे भी एक इंडिकेटर आ जाता है. प्राइस रिकवरी फैक्टर, इट कैप्चर्स द इफेक्ट ऑफ इन्फ्लेशन. प्राइस रिकवरी फैक्टर से थोड़ा इन्फ्लेशन का इफेक्ट जो प्रोडक्ट पे आ रहा था वो आ जाता है. इंक्लूजन ऑफ दिस फैक्टर विल शो वेदर गेन्स और लॉसेज ऑफ द फर्म आर ड्यू टू द चेंज इन प्रोडक्टिविटी आर इट मेल इंडिकेट द फ्लक्चुएशन इन द प्राइस ऑफ मटीरियल कंज्यूम्ड एंड सोल्ड. जो मटीरियल प्रोड्यूस किया कंज्यूम किया और सोल्ड किया गया उसकी प्रोडक्टिविटी में. वेज टू इम्प्रूव प्रोडक्टिविटी, कौन कौन से तरीकों से प्रोडक्टिविटी इम्प्रूव हो सकती है. टेक्नोलॉजी में पहली बात हम टेक्नोलॉजी बेस्ड में आ जाते हैं, उसमें कैड कैम इंटीग्रेटेड कैम रोबोटिक्स लेजर बीम्स टेक्नोलॉजी एनर्जी टेक्नोलॉजी ग्रुप टेक्नोलॉजी कंप्यूटर ग्राफिक्स सिमुलेशन मेंटेनेंस मैनेजमेंट रीबिल्डिंग एंड मशीनरी एनर्जी कंजर्वेशन, ये वो चीज़ें हैं जो उसका रोल प्ले कर सकती हैं. एम्प्लाई बेस्ड में क्या आ जाता है, फिनेंशियल इंसेंटिव्स एम्प्लाईज की जब प्रोडक्टिविटी आप इनहांस करें, ग्रुप इंसेंटिव्स उनके ग्रुप्स फ्रिंज बेनिफिट्स प्रमोशंस जॉब इनरिचमेंट्स जॉब इनलार्जमेंट जॉब रोटेशंस वर्कर पार्टिसिपेशन स्किल इनहांसमेंट और जीरो डिफेक्ट्स और सुपरवीन क्वालिटी मोटिवेशन, इसे आप इम्प्रूव कर सकते हैं. मटीरियल बेस्ड में कैसे, मटीरियल के थ्रू आप कैसे कर सकते हैं, मटीरियल प्लानिंग और कंट्रोल को अच्छा बना लें, इन्वेंट्री मैनेजमेंट को बेहतर कर लें. प्रोसेस बेस्ड में आप क्या इंजीनियरिंग मेथड जो हैं प्रोसेसेस उसको हम इम्प्रूव कर लेते हैं, और प्रोडक्ट बेस्ड के
बेस पे कैसे हम प्रोडक्टिविटी इंप्रूव कर सकते हैं, दैट इज वैल्यू एनालिसिस एंड वैल्यू इंजीनियरिंग। जैसे वैल्यू एडिशन भी कहते हैं, हम वैल्यू इंजीनियरिंग करके स्टैटिक ऐड करके प्रोडक्ट को भी बेहतर करें, प्रोडक्टिविटी को इन्हांस कर सकते हैं, मीनिंग थेरेबाई आपका फाइनेंशियल मार्जिन बढ़ जाता है। बट प्रोडक्ट डाइवर्सिफिकेशन कर लेते हैं आप, स्टैंडर्डाइजेशन को सिंपल बना लेते हैं, उसका रिलायबल फैक्टर भी बढ़ा लेते हैं, और प्रोडक्ट मिक्स एंड प्रमोशन में मार्केटिंग में उसको कर सकते हैं। टास्क बेस्ड में क्या कर सकते हैं, प्रोडक्टिविटी इन्हांस कैसे हो सकती है, मैनेजमेंट स्टाइल अच्छा होना चाहिए, वर्क पे इफेक्ट होना चाहिए, वर्क कल्चर रखना चाहिए, मोटिवेशन कल्चर, कम्युनिकेशन बेहतर होना चाहिए, प्रमोशन इंसेंटिव हो, मोटिवेशन हो, और ग्रुप एक्टिविटी को मॉनिटर किया जाए एज ए होल, लोगों को साथ लेके चला जाए। सो इन दिस लेक्चर व्हाट वी हैव कवर्ड टुडे इज प्रोडक्टिविटी की हिस्ट्री और बैकग्राउंड हमने पूरी डिटेल में पढ़ी कि कहाँ से शुरू हुई, कहाँ से इसका जेनेसिस था, किन किन लोगों ने इसको कंट्रीब्यूट किया, कहाँ से इन्होंने थोड़े कॉन्शियस हुए लोग, एफिशिएंसी कॉन्शियस हुए, फिर परफॉर्मेंस कहाँ से हुए कॉन्शियस हुए, फिर ऐसे सब प्रोडक्टिविटी की तरफ वो आ गए। उसके बाद हमने बात की प्रोडक्ट मॉडल की, कि प्रोडक्ट मॉडल क्या है, कि कौन सा मॉडल पे करता है, कौन से मॉडल पे किस तरह आपने क्या क्या चीज़ें इनपुट देने से हम इसको बेहतर तरीके से कर सकते हैं। फिर हमने बात की आगे प्रोडक्टिविटी मेजरमेंट मॉडल्स की, डिफरेंट की हमने बात की कि डिफरेंट मॉडल्स किस तरह यूज़ करके, पार्शियल मॉडल, मल्टीपल फैक्टर मॉडल, और डिफरेंट किस तरह आप प्रोडक्टिविटी यूनिट की एक आइडिया ले सकती है फर्म या ऑर्गेनाइजेशन। आखिर में हमने जो बात की वेज टू इम्प्रूव दी प्रोडक्टिविटी, कि हमने डिफरेंट वे से प्रोडक्टिविटी कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, मैनेजमेंट स्टाइल से कैसे कर सकते हैं, प्रोसेस से कैसे कर सकते हैं, प्रोडक्ट से कैसे कर सकते हैं, लेबर से कैसे कर सकते हैं, डिफरेंट सजेशन आई, डिफरेंट रिकमेंडेशन आई कि हम प्रोडक्टिविटी को ओवरऑल कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। विद दिस वी फिनिश दी टूडेज लेक्चर 3। आई एम ग्रेटफुल फॉर दी पेशेंस हियरिंग। मैं लेक्चर पे जाने से पहले अगेन once we request our students, our people to do something, it's a self-motivation also. Again, मैं आपसे request करूंगा, आप अपने बड़ों का एहतराम करें, खुद खुश रहें, नॉन वायलेंस रहें, लोगों को आसानियाँ दें, अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ देगा, अपने पेरेंट्स का अदब करें, गुडनेस फैलाएं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको गुडनेस देगा। With this, thank you very much.